कितनी उम्मीद से ये डॉग्स हर दिन हमारा इंतज़ार करते हैं, सिर्फ उस एक टाइम खाने के लिए। कितने कितने घंटे ये इंतज़ार करते हैं कि कब हम लोग आकर इनको खाना देंगे। पूरा दिन इधर उधर, कभी कचरे में मुंह मार लेना या कभी मायूस होके सिर्फ सो जाना, यही इनके नसीब में लिखा होता है। ऐसे बहुत कम लोग होते हैं जो इनको खाना खिलाते हैं या इनकी देखभाल करना पसंद करते हैं। पर कभी हम लोगों ने ये सोचा है कि ये कोई ज़मीन से टपके हुए या कोई नाजायज़ चीज़ नहीं है इस दुनिया में। ये वो हैं जिनको भगवान ने बनाया है, हम जैसा ही बनाया है। फ़र्क सिर्फ इतना